अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम फैसल मुगल फ्रॉम न्यू पार्क ट्रेडिंग कंपनी और आज हाजिर हुआ एक नई ज़बरदस्त वीडियो के साथ। काफ़ी ज़्यादा हमें डिमांड आ रही टू व्हीलर स्मॉल बाइक के वाले से, काफ़ी ज़्यादा हमें कॉल्स आ रही थी और ये पीछे कोविड की वजह से काफ़ी ज़्यादा शिपमेंट डिले थी और तकरीबन ये 2.5 से 3 साल के बाद ये अभी शिपमेंट दोबारा से स्टार्ट होना शुरू हुई है। तो इसमें टू व्हीलर्स बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी कि स्मॉल जो 49 सीसी कैटेगरी में हमारे पास जो बाइक हैं वो दोबारा से मंगाए जाएँ। तो इस टाइम हमारे पास दो साइजिंग में मौजूद है, एक हमारे पास ये स्मॉल साइज़ में रेड कलर में आप देख सकते हैं और दूसरा वाला ब्लू कलर स्कीम में हमारे पास मौजूद है। बाइक की जो बेसिकली इंजन पावर है वो इसकी 80 सीसी है, 80 सीसी इसका इंजन पावर है। 49 सीसी कैटेगरी में आता है, ऑफ रोड बाइक है, बच्चों का ट्रेल बाइक है। इसके ऊपर ना आपको रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड होती है, ना आपको किसी किस्म का लाइसेंस रिक्वायर्ड होता है। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग है एज़ कम्पेयर टू जो रेगुलर बाइक्स होते हैं 70 सीसी। फ्रंट आप देख सकते हैं, फ्रंट पे इसके काफ़ी ज़बरदस्त लाइट लगाई गई, LED लाइट्स लगी हुई हैं। इसके साथ ही फ्रंट पे हमें इन्वर्टेड शॉक्स मिल जाते हैं। इसके फ्रंट पे आप देख सकते हैं बहुत ही स्टाइलिश किस्म की स्मार्ट इसमें हमें डिस्क मिल जाती है, सिंगल डिस्क है इसके फ्रंट पे और ड्यूल पिस्टन कैलिबर है। हालांकि 70 के अंदर ज़रूरत तो नहीं होती, बट ये कि लेटेस्ट है और ये इसके अंदर दोनों फ्रंट एंड बैक पे हमें डिस्क ब्रेक की ऑप्शन मिल जाती है। इसके साथ ही जो इसकी हैंडल बार है वो हमें एल्युमिनियम हैंडल बार मिल जाती है सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन के साथ। इसके साथ इसके अंदर किक स्टार्ट की ऑप्शन भी मौजूद है। बैक पे जो इसकी शॉक सस्पेंशन है वो मोनो शॉक के साथ है, एडजस्टेबल मोनो शॉक है दोनों वेरिएंट में। दोनों में थोड़ा सा साइज़ का फ़र्क है। इसके अंदर फ्रंट एंड बैक में हमें जो रिम साइज़ मिल जाता है वो 10 इंच का है, इसमें फ्रंट में 14 इंच का रिम साइज़ है और बैक के अंदर हमें 12 इंच का साइज़ मिल जाता है। और टायर की बात करें तो इसके अंदर हमें 60-100-14 का टायर मिल जाता है और जो इसका बैक रियर टायर है उसके अंदर 80-100-12 का हमें साइज़ मिल जाता है। इस मॉडल के अंदर भी फ्रंट एंड बैक पे हमें दोनों में डिस्क ब्रेक की ऑप्शन मौजूद है। फ्रंट एंड बैक सिंगल डिस्क है विद ड्यूल पिस्टन कैलिबर। हैंडल बार इसकी एल्युमिनियम हैंडल बार इसके अंदर इंस्टॉल की गई है। फ्यूल टैंक इसका जैसा कि ये नॉर्मल यूज़ के लिए होता है, सोसाइटी के अंदर चलाने के लिए या ऑफ रोडिंग जो नॉर्मल ऑफ रोडिंग हो इसके अंदर यूज़ करने के लिए। तो इसके अंदर जो फ्यूल स्टोरेज कैपेसिटी है मैक्सिमम 2.5 लीटर तक फ्यूल स्टोरेज है और 1 लीटर में तकरीबन आपको 55 से 60 किलोमीटर एवरेज देने की सलाहियत रखता है। 4 गियर ट्रांसमिशन किया था, फॉरवर्ड गियर ट्रांसमिशन है इसकी। सीटिंग कैपेसिटी इसकी सिंगल ही है और जो एज है तकरीबन नॉर्मली जो स्मॉल साइज़ आता है वो हमारे पास तकरीबन 6-7 साल का बच्चा जो इजीली ऑपरेट कर सकता है वो इसको लेकर मैक्सिमम 9 साल तक बच्चे इजीली इसको स्मॉल साइज़ को चला सकता है। उसके बाद ये जो बड़ा साइज़ है इसको तकरीबन 9 ईयर ओल्ड से लेकर अब तकरीबन 18 ईयर्स तक चला सकते हैं। और इसके ऊपर बैठ के भी आपको चेक करा, वैसे छोटे बच्चों का मैं भी आपको चेक करवाता हूँ। इसके अंदर ये शॉक सस्पेंशन इसकी काफ़ी कम्फर्टेबल है। इसके अंदर मोनो शॉक लगा हुआ है एडजस्टेबल, इसकी एडजस्टमेंट आप अकॉर्डिंग रिक्वायरमेंट कर सकते हैं। और फ्रंट जो इसके हैं वो इन्वर्टेड शॉक्स हैं दोनों वेरिएंट के और काफ़ी अच्छी सस्पेंशन देते हैं और ये जस्ट फॉर फन है। इसको मेनली जो आप नॉर्मल रूट्स के अंदर चला सकते हैं क्योंकि इसकी जो फ्यूल स्टोरेज कैपेसिटी वो नॉर्मली होती है 2.5 लीटर तक होती है। बाकी ये है कि इसके अंदर कोई ना आपको लाइसेंस रिक्वायर्ड है और ना किसी किस्म की रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत होती है। गियर शिफ्टिंग गियर लीवर जो इसका आप गियर लीवर लगा, गियर शिफ्टिंग नॉर्मल बाइक्स की तरह 4 गियर ट्रांसमिशन है फॉरवर्ड। इसके अंदर आपको गियर शिफ्टिंग फॉरवर्ड लगानी पड़ेगी और जब इसको न्यूट्रल करने के लिए बैक रिटर्न के साथ आपको ईजिली इसके जो गियर है वो आप निकाल सकते हैं। इसकी लाइट्स भी आपको ऑन करके चेक करवा देते हैं, उसके साथ इसकी स्टार्ट करके आपको साउंड भी चेक करें। फ्रंट पे जो लाइट आप देख सकते हैं इसके अंदर LED लाइट्स लगी हुई हैं। बाकी इसके अंदर सेल्फ स्टार्ट और किक स्टार्ट दोनों की ऑप्शन मौजूद है। तो अब इसको स्टार्ट करते हैं, इसकी आपको साउंड टेस्ट करवाते हैं। साउंड काफ़ी ज़बरदस्त अट्रैक्टिव साउंड है, तो इसको जल्दी से स्टार्ट करते हैं और आपको इसकी साउंड टेस्ट करवाते हैं। इसमें आम बाइक की तरह बाइक इसका जो स्विच है इग्निशन स्विच वो ऊपर टॉप पे नहीं है, ये राइट नीचे आप देख सकते हैं। लेफ्ट साइड जो इसका मैग्नेट कवर है इसके ऊपर टॉप पे फ्रेम के अंदर इसका स्विच इग्निशन स्विच लगा हुआ है और इसको स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि इसका जिस हिसाब से इंजन पावर है इसकी 80 सीसी के हिसाब से इसकी साउंड काफ़ी अच्छी अट्रैक्टिव साउंड है। बाकी इस इंजन से हैवी बाइक वाली साउंड प्रोड्यूस तो नहीं हो सकती, बट ये कि इस साउंड जो इसके अंदर एग्जॉस्ट लगाएंगे ड्यूल एग्जॉस्ट हैं तो काफ़ी अच्छी साउंड है, अट्रैक्टिव साउंड करती है। एक आम 70 से काफ़ी अच्छी बेस वाली साउंड प्रोड्यूस करते हैं।
दोनों की आपको मैंने बता दिया साइजिंग जो थे, इसमें ये स्मॉल साइज़ है और ये हमारे पास मीडियम साइज़ है। प्राइस की बात कर लेते हैं तो ये वाला जो हमारे पास वेरिएंट इस टाइम रेड कलर स्कीम में मौजूद है, इसकी प्राइस है 1,30,000 और इसके बाद जो हमारे पास ये ब्लू वाला जो बिग साइज़ मौजूद है इसकी प्राइस है 1,35,000। इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल का कोड करते हैं और वीडियो का बताते हैं तो इसके साथ आपको ज़बरदस्त हेलमेट या सेफ्टी गियर आपको साथ में दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, आपको उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो उसको ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जितनी भी लेटेस्ट वीडियोज़ आपको वहाँ पर देखने को मिलती रहें। इसके साथ ही हमारा फेसबुक पेज न्यू पाक ट्रेडिंग कंपनी ऑफिशियल और MB ट्रेडिंग कंपनी को भी ज़रूर लाइक करें ताकि जितनी लेटेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वहाँ पोस्ट आपको देखने को मिलती रहे। प्रोडक्ट की कंप्लीट स्पेसिफिकेशन, इसकी डिटेल जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.newparktradingcompany.com पे जा सकते हैं, जहाँ पे इसकी कंप्लीट स्पेसिफिकेशन विद प्राइसेस एंड पिक्चर आपको मिल जाएगी। तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।